भाई तुम लोगों को लगता है हमें वीडियो बनाने में मजा आता है? एक बार बना के देख लो कैसा लगता है। दिन रात एक करके मेहनत करते, घर वाले की डांटे सुनते, फिर भी तुम लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट लाते। जब एक लाइक मिलता है ना तो हमारा पूरा दिन खुशियों से गुजारते हैं, और जब वो लाइक भी आना बंद हो जाता है तो हमारा दिल ही टूट जाता है।